कंप्रेसर के बारे में बताएंगे। कंप्रेसर कैसे कार्य करता है, कैसे वो गैस को सक्शन लाइन से खींचता है, कैसे डिस्चार्ज लाइन से फेंकता है, कंप्रेसर के अंदर क्या लगा होता है। तो कुल मिला के कंप्रेसर की संपूर्ण जानकारी देखने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। कंप्रेसर देखिए एक मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल दोनों भाग है। एसी फ्रिज में प्रयोग होने वाला सबसे महत्वपूर्ण भाग है, जिसका कार्य गैस को एक साइड से खींचना और दूसरी साइड फेंकना। वो कैसे खींचता है, कैसे फेंकता है, इसी के बारे में विस्तार से दिखाएंगे आपको। कंप्रेसर देखिए क्या है। कंप्रेसर एक प्रकार का मोटर होता है। कंप्रेसर देखिए पूरी तरह से एक प्रकार का मोटर होता है। अगर हम इसको बड़ा रूप में बनाए तो कुछ ऐसा है हमारा कंप्रेसर। इसमें 3 लाइनें होती है, इसमें से 3 पाइपें निकली होती हैं, जिसमें से एक पाइप 3 पाइपें निकली होती है। देख लीजिए, एक पाइप, ये दूसरी और एक है तीसरी। कंप्रेसर के अंदर 3 पाइपें होती हैं, जिसमें से एक का नाम होता है सक्शन लाइन। इसमें एक पाइप का नाम है सक्शन लाइन और दूसरी पाइप का नाम है डिस्चार्ज लाइन। डिस्चार्ज लाइन और एक का नाम है चार्जिंग लाइन। सक्शन लाइन, डिस्चार्ज लाइन और चार्जिंग लाइन, ये कार्य कैसे करता है, इसमें क्या लगा होता है, वही है। तो ये सक्शन लाइन है जहां से हवा को खींचता है और डिस्चार्ज लाइन है जहां से हवा को बाहर करता है। कंप्रेसर को जब हम ऑन करते हैं, जब हम चालू करते हैं, इसका कार्य है कि यह गैस को सक्शन लाइन से खींचता है और डिस्चार्ज लाइन के माध्यम से बाहर कर देता है। अच्छा, कैसे खींचता है, कैसे फेंकता है, इसके अंदर जो मोटर लगा होता है विद्युत मोटर होता है। तो विद्युत मोटर कैसे कार्य करता है वो दिखाते हैं आपको। कंप्रेसर के अंदर जो विद्युत मोटर होता है, ये उसका विद्युत मोटर, जैसे मान लीजिए इसके अंदर मोटर लगा होता है और मोटर का ये शाफ्ट जो बीच में घूमता है, मोटर के अंदर जो शाफ्ट होता है वो बीच में घूमता है। शाफ्ट इसका ऐसे होता है और शाफ्ट के अंदर देखेंगे इसका शाफ्ट जो होता है उसका नाम है क्रैंक शाफ्ट। ये इस तरह से कुछ मुड़ा होता है एक साइड में। शाफ्ट के ऐसे मुड़ा होने की वजह से जब ये घूमता है ना, ये ऐसे सीधा सीधा न होकर के टेढ़ा होने की वजह से ऐसे ऊपर नीचे करके घूमता है। ये जो नीचे वाला पॉइंट मुड़ा है ये ऐसे ऊपर नीचे करके घूमेगा और इसमें से एक कनेक्ट पॉइंट होता है जिसका नाम होता है कनेक्टिंग रॉड। एक कनेक्ट पॉइंट होता है जिसका नाम होता है कनेक्टिंग रॉड। और ये क्या है, इसमें एक लगा होता है पिस्टन। कनेक्टिंग रॉड पर एक पिस्टन लगा होता है जो कि ऊपर नीचे चलता है। ये पिस्टन है, ये ऐसे जब ये देखिए इस तरह से कनेक्टिंग, इसका शाफ्ट जो मुड़ा होने के कारण जब ये चलेगा तो ये ऐसे इसको ऊपर नीचे करवाता है। तो ये पिस्टन जो है ये ऊपर नीचे होता है। तो कंप्रेसर का जो पिस्टन है ये कास्ट आयरन का बना होता है और इसका कार्य ऐसे ऊपर नीचे चलता है। और ये जिसमें चलता है, मतलब इसका जो बाहरी भाग है जिसमें चलता है उसका नाम होता है सिलेंडर। ये देखिए, ये इसका एक है सिलेंडर। देखिए सिलेंडर को हम बड़ा बनाए हैं, चौड़ा बनाए हैं, साइड में यहां से यहां ये जो गैप किए हैं वो गैप नहीं होता है। मतलब ये जो गैप हम बनाए चित्र में ये गैप नहीं होता है, ये वो पूरी तरह से रगड़ते हुए उसमें ऊपर नीचे होता है। मतलब बिल्कुल भी गैप नहीं होता है, पूरी तरह से रगड़ते हुए ऊपर नीचे होता है। और रगड़ने से क्या होता है कि तभी तो प्रेशर बनता है। जैसे हमारे पास पंप होता है, हवा भरते हैं तो हवा क्या है कि उसका जो वार्सल होता है वो अंदर रगड़ते हुए चलता है, तभी उसमें प्रेशर बन पाता है। सेम वैसे यहाँ पर पिस्टन है जो वार्सल का काम करता है और ये ऊपर नीचे ऐसे चलता है तो रगड़ते हुए कार्य करता है। और ये जिसमें चलता है ना, इसका ये जो बाहरी भाग है इसका नाम होता है सिलेंडर। मतलब इसका जो बाहरी भाग है इसका नाम है सिलेंडर। और सिलेंडर जो इसका पॉइंट होता है यहां से यहां तक पूरी तरह से पैक होता है और ये बीच में से यहां से भी पैक होता है। अब बीच में से पैक होने का क्या मतलब, ये देखिए ये दोनों साइड में एक एक पाइपें इसमें खुली होती हैं। एक पाइप इधर की साइड में है और एक पाइप दूसरी साइड में है। ये जो दूसरी साइड में पाइप है ना, यही इसकी पाइप है डिस्चार्ज लाइन, जो कि इस पाइप से ज्वाइंट होती है। तो यहां से गैस बाहर निकलती है, यही वो पाइप है जो कि वहां से डिस्चार्ज लाइन से ज्वाइंट होती है, जबकि यहां से गैस निकल करके बाहर तक जाती है। ठीक है, तो यहां से गैस निकलेगी कैसे, खींचेगा कैसे, बताते हैं आपको। इसके अंदर देखिए पत्ती लगी होती है, ये पॉइंट यहां से यहां तक ऐसे खुला होता है, यहां पे रोकने के लिए लगा होता है। ये 4 पॉइंट है। और होता क्या है, ये वाली पाइप देखिए सक्शन लाइन, होता क्या है कि इसमें एक पत्ती लगी होती है जो यहां से ऐसे ऊपर की साइड होता है और इसमें एक पत्ती लगी होती है
ये वाली पत्ती ऊपर की साइड होती है और इसमें एक पत्ती होती है जो यहीं से नीचे की साइड होती है। इस पत्ती में देखिए क्वालिटी बस इतना है कि अगर ये पत्ती ऊपर उठने की कोशिश करे यहाँ से तो यहाँ तक जा सकते हैं, लेकिन इससे ऊपर नहीं उठने देगा। ये जो पॉइंट है इससे ऊपर बिल्कुल नहीं जाएगी, लेकिन ये वाली अगर ये नीचे आना चाहे तो ये पॉइंट इसको रोक लेगा, उसको वहां से नीचे नहीं जाने देगा। तो ऐसे ये कार्य करता कैसे है कि जब ये पिस्टन ऐसे खींचते हुए ऊपर लेके जाता है ना, जब ये ऊपर लेके जाता है तो पत्तियों को भी, दोनों पत्तियों को ऊपर करने की कोशिश करता है। तो उसमें क्या होता है, ये पत्ती जब ऊपर जाती है तो ये यहाँ पहुंच के इसमें टच हो जाती है, और जबकि ये ऊपर जाती है तो पूरी तरह से ऊपर खुल जाता है। उतने में क्या होता है, जब ये ऊपर जितनी समय तक खींचती है तो सक्शन लाइन के जरिए देखिए वातावरण की पूरी हवा को ये खींचता है, यहाँ तक किसी पाइप के द्वारा कोई ज्वाइंट नहीं होता। तो सक्शन हो चाहे चार्जिंग, यहाँ से हवा को यह खींच लेता है, और यहाँ से जब हवा अंदर जाती है तो पिस्टन फिर जब ऊपर से नीचे की साइड दबाता है ना तो दोनों के दोनों पत्तियां नीचे आ जाती हैं, और दोनों पत्तियां जब नीचे आती है तो एक पॉइंट पर ये पहुंच जाती है, जैसे एक पॉइंट टच हो जाता है और दूसरा पॉइंट पे यहाँ से खुल जाती है ये पॉइंट। तो वही हवा इधर से दाबता है पिस्टन, और वही हवा इधर से आके बाहर निकल जाती है डिस्चार्ज लाइन से। यही क्रिया बार बार होती है, जैसे जब खींचता है तो दोनों पत्ती ऊपर जाती है, और ऊपर जाने में क्या है कि ये सक्शन लाइन वाली पॉइंट खुल जाती है और डिस्चार्ज लाइन वाली बंद हो जाती है। तो वो सक्शन लाइन से हवा खींच लेता है, और जब ऊपर से नीचे की साइड दबाता है तो दोनों पत्ती नीचे आ जाती है, जिससे एक पॉइंट यहाँ खुल जाता है और ये वाला पॉइंट आके इसी पे बंद हो जाता है, जिससे डिस्चार्ज लाइन से वही हवा बाहर निकल जाती है। यही क्रिया बार बार होती रहती है। इसी तरह से हमारा कंप्रेसर कार्य करता है। सभी कंप्रेसरों में मोटर ऐसे होते हैं, कंप्रेसर मोटर, पिस्टन, सिलेंडर, शाफ्ट, रोटर, स्टेटर सभी भाग होते हैं।